तो ये अच्छे से भुना गया, इसमें थोड़ा सा चीनी ऐड करेंगे। तो उसके बाद इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो ये सड़ जा रहे नीचे। तो मैं गैस पर से नीचे उतार दी हूँ क्योंकि ये चिपक रहा था बहुत, और नीचे उतार के इधर मिला रही हूँ और इधर गैस जला हुआ है। तो इसे मैं पहले अच्छे से कर लूँगी, उसके बाद फिर गैस पे चलाऊँगी और पकने दूँगी क्योंकि इसमें ये भी पका ही नहीं है। तो फिर जाके ये जब बन जाएगा तो मम्मी को दे दूँगी। तो ये बन गया है और मैं गैस बंद कर ली हूँ और इसे कटोरी में निकाल ली हूँ। चलो मम्मी को देते हैं, आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक टेक केयर, बाय बाय।